ये इसका हार्डली 1/3 का हिस्सा है, 1/3 भी नहीं 1/4। तो भैया कौन सी सैंडविच बनने वाली है अपनी है? हिल सैंडविच। हिल सैंडविच। तो ये पहली प्लेट पर डाली है शेजवान, दूसरी पे डाली है चटपटी, तीसरी में कौन सी भैया? मखनी। तीसरी में आ गई है मखनी, और चौथी में आ गई। तो गाइस ये देखिए तीसरी पूरी लेयर में पनीर डाला है, और वो भी क्रश करके डाला जा रहा है कि खाने में आसानी रहेगी। जो है कहीं से कच्ची नहीं मिलेगी आपको, हर जगह से ऊपर नीचे से पकी हुई मिलती है। मुंह में तो नहीं आने वाला पूरा। हमारे गुजरात सीरीज की वीडियोस देखिए।